सो गाइस कभी कभी बजीज पैरोट के अंदर ऐसी कुछ घटनाएं हो जाती हैं जो कि हमें अचंभित कर देती हैं। जी हाँ दोस्तों, जैसे ही आज मैं कॉलोनी में छत पर आया, मैंने सोचा कि क्यों ना वीडियो बनाकर चेक किया जाए कि हमारे बजीज पैरोट की अपडेट क्या है। पर जैसे ही मैं कॉलोनी के अंदर पहुंचता हूं दोस्तों, अभी हमें मटकी लगाए हुए मात्र 6 ही दिन हुए थे दोस्तों, और 6 दिन के अंदर तो अंडे नहीं आते हैं। पर फिर भी मैंने सोचा कि क्यों ना चेक कर लिया जाए। तो सबसे पहले तो मैंने जोड़ों को देखा कि किस तरह से जोड़े लगे हैं नहीं लगे हैं। आप देख सकते हैं कितने सही हमारे ये पेयर्स लग चुके हैं दोस्तों। पूरे के पूरे पेयर मैंने चेक करे, सभी लग चुके थे और सभी तैयारी कर रहे थे अपने अंडे और बच्चों की। साथ ही साथ दोस्तों ये ऊपर वाला एक पेयर है, यहाँ पर मैंने जैसे ही मटकी के अंदर कैमरा डाला तो दोस्तों आप देख सकते हैं एक अंडा